हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ही होंगे। और ये देख सकते हैं दीवारें पूरी हो चुकी है। और ये है पिंकू जी का कमाल, जो अब इस दीवार के पीछे पड़ गया है। हाँ पिंकू जी, कब तक दीवार पूरा कर दोगे? 5 बजे तक करें, ये दीवार लग जाएगी। और सारा दीवार चला गया लेंटर लेवल, देख सकते हैं।